पंकज, कोई आपको फोन कर रहा है। हे गाइस, स्वागत है आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल आर्यस रिंगटोन सेंटर 2.0 पर। और आज के इस वीडियो में आप सभी को पंकज नाम का रिंगटोन कैसे डाउनलोड करना है ये बताऊंगा। अगर आप इस रिंगटोन को लेना चाहते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। दोस्तों, अगर आप किसी भी नाम का रिंगटोन चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करके अपने नाम का रिंगटोन बनवा सकते हैं और ले सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप इस रिंगटोन को लेना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं और सेट करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपका नाम का रिंगटोन दे रखा है, डाउनलोड कर लीजिए लिंक।